नाज़रीन, दारचीनी, ये दारचीनी में जो है बच्चों के लिए खांसी, जो दमा, जो सीने में बलगम जमा होता है, इसको दूर करने के लिए बेहतरीन दवा है। कुछ भी नहीं, सिंपल है। इसको अच्छी तरह से पाउडर करके रख लें, सुरमे जैसा पाउडर कर लें, करके पाव चुटकी या फिर आधी चुटकी थोड़ा सा शहद में मिलाकर बच्चों को चटाएं। इससे क्या होता है, बच्चों को जो सर्दी होती है वो सर्दी दूर होती है। और ये बच्चे ही नहीं बल्कि बड़े लोगों भी जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़े लोगों को 2 से 3 चुटकी तक जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह शाम, या फिर इसको चाय जैसा बनाकर भी जो है ना पी सकते हैं। यानी कि ब्लैक कॉफ़ी जो पीते हैं उसके बदल जो है इसका डिकाशन पी सकते हैं। और इसके अलावा ये जो मोटापा होता है, ये मोटापा को भी जो है ना कम करता है। और इसके साथ जो भी बलगमी अमराज से जो परेशानी होती है, यानी कि निसियान, जो नोज प्रॉब्लम, ये सब भी जो है ना इस दवा से इस्तेमाल करने से कम हो जाता है। देखिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।